दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद आपको पता चलेगा कि इंसानियत अभी भी जिंदा है। दोस्तों देखिए कैसे एक कुत्ते का सिर चोट लगने की वजह से काफी ज्यादा बुरी हालत में हो जाता है और इसी के साथ साथ आप देख सकते हैं कि इस कुत्ते को कितने ज्यादा दर्द से गुजरना पड़ रहा है। लेकिन दोस्तों इन भले लोगों की वजह से रेस्क्यू टीम वालों ने इनको रेस्क्यू कर लिया और रेस्क्यू करने के बाद इसका अच्छे से ट्रीटमेंट किया जाता है और देखते ही देखते दोस्तों इसकी हालत में सुधार भी आने लग जाता है और साथ ही साथ ये अपने दोस्तों के साथ खेलने भी लग जाता है। और दोस्तों कैसे ये कुत्ता उसकी जान बचाने के लिए रेस्क्यू टीम वालों को गले मिलकर धन्यवाद भी बोलता है। और दोस्तों ये पल काफी ज्यादा इमोशनल था जब वो रेस्क्यू टीम वालों को गले मिलता है। दोस्तों इन भले लोगों की इंसानियत के लिए एक लाइक तो बनता है।